कफ सिरप मामले में अखिलेश यादव का पलटवार सामने आया, जहां पर अखिलेश यादव ने कहा कि मेरे साथ जिसकी तस्वीर उस पर बुलडोजर चलवा दें। अखिलेश यादव ये भी कहते हुए नजर आए, मेरी तस्वीर डिप्टी सीएम के साथ भी है। कोडीन सिरप कांड का माफिया आखिर कौन है, सवाल उन्होंने पूछा। मैं सरकार की मजबूरी समझ सकता हूं, मामले में अब सरकार खुद फंसने लगी है। आरोपी एसपी का है तो बुलडोजर एक्शन ले, मामले में महत्वपूर्ण बातें छिपा रही है सरकार, ये अखिलेश यादव का कहना है। कई तस्वीरें दिखाई जा रही हैं, कई तस्वीरें दिखाई जा रही हैं। तो अगर हम तस्वीरों का ही सब कुछ ठीक मान लें और मेरे साथ खड़ा होने वाला ही अगर माफिया है, तो मेरी तस्वीर तो मुख्यमंत्री जी के साथ भी है, मेरी तस्वीर डिप्टी सीएम साहब के साथ भी है, मेरी तस्वीर दूसरे हाफ उनके साथ भी है। तो अगर मेरी तस्वीर और मुख्यमंत्री जी की तस्वीर आप देखते हैं तो माफिया किसको पाएंगे आप? ये हमारी समाजवादी पार्टी की तरफ से मांग है और हमारी तरफ से मांग है कि जिनको आप समाजवादी पार्टी का बता रहे हैं, कालीन भैया, कोडीन भैया, जितने लोग हैं उन सब पे बुलडोजर चलना चाहिए। क्योंकि सवाल देश के प्रधानमंत्री जी के लोकसभा के क्षेत्र का है, वहां से ये नेटवर्क चल रहा था। उसमें जितने लोग शामिल हैं, हजारों करोड़ का जिन्होंने खेल किया है, उन सब पे बुलडोजर चलना चाहिए।